ये जी काली कोठी से आगे ठोकर न्यागवे की तरफ हम जा रहे हैं और आप सड़क का हाल देखने में रहते हैं। पानी भरा है हमारी साइड पे भी, उसको समझ और इतना खौफ आ रहा है क्योंकि अब उन्होंने कोई भी ऐसा सिस्टम नहीं रखा जिससे पानी ड्रेन हो, यानी कोई गटर कोई मतलब इस तरह से होल वगैरह कुछ भी नहीं रखा। जस्ट सीधी सीधी ये सड़कें बनाई हैं और बहुत ही खौफ आ रहा है। इस साइड से भी है, आपको नज़र आ रहा होगा इस साइड की तरफ, लेकिन अभी हम इस साइड को जा रहे हैं। लेकिन ये आप देख सकते हैं, अभी एक रिक्शा जा रहा था और गंदा पानी आ रहा है सारा। लोगों हम क्या करें, ऐसा लग रहा है कि शराबी भी आ गए। सीरियसली ऐसा लग रहा है जैसे शराबी है और ऊपर बादल हैं। तो हुकूमत को इस बारे में सोचना चाहिए।